नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल A to Z मोबाइल रिपेयरिंग में। आज आपको हम दिखाएंगे MI Y1 में नो साउंड प्रॉब्लम सोल्यूशन हम कैसे कर सकते हैं दोस्तों। तो चलिए चेक कर लेते हैं फ़ोन को सबसे पहले। ये देखिए दोस्तों, जैसा कि आपने अभी सुना कि इस फ़ोन में जो है रिंगर की आवाज़ किस तरह से आ रही, और एयरपीस पे मैं आपको बता दूं किसी भी तरह का कोई भी साउंड नहीं आता। अगर हम सिम डालकर इसमें कॉल करते हैं तो कोई भी साउंड स्पीकर पर नहीं मिलता। तो आइए दोस्तों देख लेते हैं कि हम इस प्रॉब्लम का सल्यूशन कैसे कर सकते हैं, और देखते हैं कि क्या कंडीशन है पहले तो हमारे फ़ोन की, और किस तरह से किसी ने रिपेयर करने की कोशिश की है हमसे पहले भी। और चलिए देखते हैं और आपको भी दिखाते हैं बोर्ड की कंडीशन। और प्रॉब्लम तो आपने चेक ही कर ली है। तो दोस्तों ये देखिए, मैं जूम करता हूँ थोड़ा सा। ये देखिए यहाँ पर पावर आईसी के पास का कुछ स्टील रिमूव हुआ है, और वहाँ से जो है कुछ काम भी किया गया है। अब क्या किया गया है मुझे नहीं पता, शायद लोग हीट वाश किए हुए हैं, इस सेट को हीट किए हुए हैं। और हैंड फ्री जैक वगैरह भी रिसोल्ड वगैरह किया गया है। पर दोस्तों हैंड फ्री जैक जो है इसमें प्लग इन नहीं है, ऐसा कोई सिंबल नहीं आ रहा इस पे, तो उसकी समस्या नहीं है। साउंड में जो है स्पीकर हमारा जो है फटी सी आवाज़ कर रहा है, और एयर पीस पे कोई भी साउंड नहीं आ रहा है दोस्तों। तो इस सेट की जो इस तरह की प्रॉब्लम्स है दोस्तों, अक्सर आपके ऑक्सलीड के प्रयोग के बाद आती हैं, यानी कि होम थिएटर हो गया, एम्पलीफायर हो गया किसी भी टाइप का, उसकी वजह से आती हैं। और ज़्यादातर आपका इसमें पावर आईसी ख़राब हो जाता है, जो कि मैं इस समय आप देख पा रहे हैं कि निकाल रहा हूँ। और इस फ़ोन में जो आपका पावर आईसी लगा हुआ है वो है PM8940। और होता क्या दोस्तों, हालांकि इसमें एम्पलीफायर आईसी होती है, ऑडियो आईसी होती है, पर उस ऑडियो आईसी को कंट्रोल करने के लिए जो सिग्नल्स जाते हैं आपके, वो इस आईसी से जाते हैं। और जब आपके सिग्नल्स में ही प्रॉब्लम होगा तो आपके साउंड्स नहीं होंगे, या एयरपीस पे जो आपकी साउंड जाती है वो भी नहीं जाएगी, क्योंकि उसे कंट्रोल जो कर रहा है वही नहीं वर्क कर रहा है आपका सही से। और ख़राब होने का रीज़न मैं आपको बता दूं कि जब हम किसी भी ऑक्सलीड से या किसी एम्पलीफायर से अपने फ़ोन को कनेक्ट करते हैं, तो आपने काफ़ी बार महसूस किया होगा कि ऑक्सलीड में अगर आप नंगे पाँव ऑक्सलीड की पिन को जो कि मोबाइल की तरफ का सिरा जो आप प्लग इन करते हैं मोबाइल पे, उसको अगर टच करते हैं तो काफ़ी बार आपको करंट के झटके से महसूस होते होंगे। तो उस वजह से आपका फ़ोन ख़राब हो जाता है, क्योंकि वहाँ पे अल्टरनेट करंट यानी एसी करंट और करंट का ज़्यादा वोल्टेज आ रहा होता है, जिसकी वजह से आपका फ़ोन डैमेज हो जाता है। आपके फ़ोन में आईसी डैमेज हो जाती, शॉर्ट हो जाती, ख़राब हो जाती। हालांकि आपके फ़ोन में किसी भी प्रकार का डेड होने का इस कंडीशन में रिस्क नहीं होता, बट क्या है कि आपके साउंड्स का पूरी तरह से डैमेज हो जाते हैं। ना एयरपीस आपका काम कर रहा होता है, और माइक भी आपका काम काफ़ी बार बंद कर देता है, काफ़ी बार सिर्फ रिंगर ख़राब होता है, स्पीकर चल रहा होता है। तो अलग अलग टाइप से अलग अलग मॉडल्स पे प्रॉब्लम आती हैं, पर प्रॉब्लम्स आपकी ऑक्सलीड से ही आती हैं, जो मैंने अभी तक रिपेयर किए हुए हैं फ़ोन। बहुत सारे फ़ोन्स में आपके हो सकता है दोस्तों कि एयरपीस पे आवाज़ आ रही हो, बट रिंगर ही ना बज रहा हो। काफ़ी बार क्या होता है, ना रिंगर बज रहा होता है, ना स्पीकर बज रहा होता है, और ना ही आवाज़ माइक से आपकी जा रही होती है आउटगोइंग कॉल की। तो सब अलग अलग फ़ोन्स पे अलग अलग टाइप की प्रॉब्लम्स होती हैं। तो मैंने आपको यहाँ पे थोड़ा सा एक्सप्लेन किया हुआ है, डिटेल बताई हुई है, ताकि आप इस चीज़ को अच्छे से समझ सकें और जान सके कि क्या रीज़न होते हैं ख़राब होने के, और क्या क्या प्रॉब्लम्स होती हैं और किस किस तरह से होती हैं। तो अब क्या करना है आपको, आईसी तो हमने निकाल दी है, और आपको ख़राब होने के रीज़न और ख़राब क्यों होता है और क्या क्या हो सकता है। और दोस्तों पर्टिकुलर नहीं होता कि आपके हर एक फ़ोन पे तीनों प्रॉब्लम एक साथ आए। किसी मॉडल्स में मैंने देखा हुआ है
कि एक ही प्रॉब्लम आता है, सिर्फ रिंगर नहीं बज रहा होता है, किसी में केवल स्पीकर नहीं बज रहा होता है, रिंगर भी बज रहा होता है, लेकिन ज़्यादातर रिंगर स्पीकर दोनों नहीं बज रहे होते हैं, या फिर रिंगर आपका फटी आवाज़ कर रहा होता है और स्पीकर भी फटी आवाज़ कर रहा होता है कुछ केसेस में, और किसी किसी में दोनों नहीं कर रहे होते बिल्कुल भी। तो अगर आप 6328V वगैरह में देखेंगे तो काफ़ी बार रिंगर फटा बज रहा होता है और स्पीकर भी फटा बज रहा होता है, अगर इन ICU पे देखेंगे तो। चलिए फ़िलहाल हम अपनी न्यू IC निकाल लिए हैं और अब देखते हैं इसे लगा के। तो सोल्डर भी हमने IC के यानी बोर्ड के नीचे का आयरन की मदद से, सोल्डर वायर की मदद से साफ़ कर लिया है। और अब क्या करेंगे, अपनी IC का गाइड मार्क जो भी जिस दिशा में भी था हमारा, सही दिशा में रख के अपनी IC को जो है प्रॉपर बिठाएंगे चारों तरफ से बराबर बीच सेंटर में, ताकि हमारी IC की जो बॉल्स हैं प्रॉपर एक दूसरे से कनेक्ट हो सकें और कहीं से भी किसी भी प्रकार की शॉर्टिंग ना हो पाए हमारे IC के नीचे से किसी भी बॉल्स में। तो चलिए दोस्तों लगा लेते हैं अपनी IC को। दोस्तों वीडियो बनाते समय एक समस्या होती है कि मैं ज़्यादा IC के पास से जाकर नहीं देख पाता हूँ, तो इस वजह से काफ़ी बार ये डर रहता है कि हो सकता है IC हमारी प्रॉपर न लगी हो, क्योंकि मैं काफ़ी दूर से देख रहा होता हूँ। और दोस्तों आप जानते ही हैं कि थोड़ा सा तो पास से जाके देखेंगे तभी समझ में आएगा कि हाँ IC बिल्कुल, क्योंकि ज़रा सा भी अगर इधर उधर छोटा सभी टिप्स हमने एक बॉल्स का भी टिप्स यानी एक सुई के हिस्से के बराबर भी किसी तरफ को IC ज़्यादा कर दी तो हमारी IC जो है नहीं लग पाएगी प्रॉपर सही से। तो ये चीज़ ध्यान रखनी है। हालांकि हमारे पास यहाँ वीडियो बनाना होता है, इस वजह से हम थोड़ा सा कोशिश ये करते हैं, थोड़ा सा दूर से ही देखकर IC को लगाने की कोशिश करते हैं। तो चलिए दोस्तों IC पहले तो एक बार में हम हल्की सी चिपका लेते हैं एक दो बॉल्स को, उसके बाद थोड़ा सा पेस्ट लगाते हैं IC पे और फिर से प्रॉपर तरीके से हीट करते हैं IC को, ताकि हमारी IC प्रॉपर तरीके से बैठ जाए और प्रॉपरली IC फुल्ली कनेक्टेड हो जाए सारे बॉल से। और हल्का सा जब हीट हो जाए अच्छे से तो हिला के देख लेंगे अपनी IC को, ताकि ये संतुष्टि हो जाए कि हमारी IC की सारी बॉल्स जो है अच्छे से एक दूसरे से कनेक्ट हो चुकी हैं और कहीं पे भी किसी भी प्रकार का कोई मिसिंग वगैरह नहीं है। तो चलिए दोस्तों हमारी तो IC इस फ़ोन पे लग चुकी है और फ़ोन हमारा अब हम PCB पे मदरबोर्ड को सेट करेंगे और फ़ोन को चेक करेंगे कि हमारे फ़ोन की क्या कंडीशन है। चेक करने से पहले आपसे दोस्तों गुजारिश है, रिक्वेस्ट है एक चीज़ की, कि अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। चैनल पर आप अभी तक नए हैं, चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें और ऑल पे सेलेक्ट कर दें, ताकि आने वाले वीडियोज़ के सारे नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों फिट कर लेते हैं अपने फ़ोन को और चेक करते हैं कि हमारी जो समस्या थी, जो हमारी प्रॉब्लम थी और रिंगर स्पीकर की और यानी कि नो साउंड की, वो सॉल्व होती है नहीं होती। और आइए दोस्तों सेट बूट हो रहा है, देख लेते हैं कि हमारे सेट में साउंड की प्रॉब्लम का सल्यूशन हुआ या नहीं हुआ। जो साउंड हमारा फट रहा था, साउंड की जो आवाज़ आ रही थी बहुत फरफरा के फटी हुई सी, तो उसे चेक करते हैं और देखते हैं कि क्या कंडीशन है। यहाँ पर दोस्तों थोड़ा सा बूट होने में टाइम ले रहा है सेट, और यहाँ पे हमने जो है वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड भी नहीं किया हुआ था। चलिए कोई बात नहीं दोस्तों, फिलहाल ऑन हो चुका है हमारा। और थोड़ा सा रुक जाते हैं इस वजह से, क्योंकि फ़ोन काफ़ी बार तुरंत चलाने पर क्या है ना कि प्रोसेस नहीं करता, रिस्पॉन्स नहीं देता। तो ये देखिए दोस्तों हमारा साउंड बजने लगा है। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी नेक्स्ट जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।